Occasion of fourth foundation of Arunachal Indigenous Student Union. Come, let Tenchi Lama first ever memorial volleyball tournament 2021. I am very delighted and immense privileged to getting opportunity deliver welcome address here today. Very outset, I, on behalf of Arunachal Indigenous Student Union, very warm and heartiest welcome Sri Achi Nidar Loya, Chairman of Galo People Federation, Parma Vice President Protocol, and Speaker, Spokesperson of APSU as special guest, and his GS. Very warm and heartiest welcome to family member of Tenchi Lama, late Tenchi Lama, President Secretary, distinguished member of Garchi Welfare Society, and all relative of late Tenchi Lama. Very warm and heartiest welcome to District Unit of National Indigenous Students Union, various communities, students, various schools, colleges, and universities. Very warm and heartiest welcome to every volleyball tournament participant and media friend. Once again, I extend my heartfelt to you all being here with us. Thank you, each and everyone. Long live ISU, long live Indigenous, long live Arunachal. Thank you. So please, Georgia Talia. Class student be top, so I request each one of you to please hold on to Talia Marti Rayga. Next we have Tenchi Thakurji. He is the son of late Tenchi Lamaji. Next we have Giti Sai. Arunachal Artist Forum, IPR Secretary. He is IPR Secretary of Arunachal Artist Forum, Gram Chairperson. Biji Tana, President. Next we have
pam nam pam dile tege nijriya pasobue nam pam nam pam ge kongo ye kam kambue lerile tege nijriya pasobue ये हमारा पोर्ट फाउंडेशन डे है अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन का। हमारा 2017 को हम लोग अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट फॉर्म हुआ था, उसके बाद नवंबर 29 को हम लोग पूरा ये बायलो पूरा कंप्लीट हुआ है, इसलिए हम लोग ये 29 जो हमारा अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन का फाउंडेशन डे है। और उसके बाद हमारा क्यों हम ये अतिथि लामा का मेमोरियल को अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट क्यों ऑर्गेनाइज कर रहा है उसे हम ये थोड़ा बताना चाहता हूँ। ये ऐसे है, हमारा अतिथि लामा हमारा भैया है, हम उसके भैया है बोलकर हम नहीं कर रहे। अतिथि लामा जो हमको ऐसे आइडिया है कि वो जो 2015-16 में हमारा ये हम किसी का यूनियन किसी का और ये एनजीओ को अगेंस्ट नहीं है। अतिथि लामा जो ऐसे बोला है अरुणाचल में जितना स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन है, आंसू बोलो अपसू बोलो जो भी स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन लोग थोड़ा पॉलिटिकलाइज होता है, पॉलिटिकलाइज हो रहे हम बहुत साल से देख रहे हैं, इसलिए अरुणाचल में कोई एक अच्छा वाला स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशन जो पॉलिटिकलाइज नहीं करके जो सोशल सर्विस करने वाला एक हमको चाहिए बोलकर हमको इतना तक आइडिया दिया था। उसके बाद हम बोला है अरुणाचल में कौन से हम लोग ऑर्गेनाइजेशन को कैसे करके फॉर्म होने से हो सकता है, तो अरुणाचल में कैसे करके हम अरुणाचल का जो इशू को कैसे हम लोग कर सकते हैं सोचे, तो अरुणाचल इंडिजिनस सोचने से जो अरुणाचल इंडिजिनस जो किसी को भी अगेंस्ट नहीं है अरुणाचल के लिए इंडिपेंडेंट काम कर सकता है बोलकर हम लोग अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन बोल के फॉर्म किया है। इसलिए हम बोला हम सोचे है अतिथि लामा जो ये फॉर्मर जियोलॉजी माइनिंग का चेयरमैन था, इसलिए हम लोग अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट को उसका आइडिया से उसका सोच से हम लोग फॉर्म है, इसलिए हम अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन जो उसका मेमोरियल वॉलीबॉल को हम लोग ये साल से शुरू करके हम लोग चलते रहेगा, और जब तक इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन होगा तब तक अतिथि लामा का मेमोरियल जो चलते रहेगा, इसलिए ये सब इतना है मेरा। 2 January 2021, on the age of 42 years, we, the entire Dutchie family, lost an honesty person, the man with, man with character, down to earth, hardworking, and very approachable brothers, which we, entire family members of, entire Dutchie family, not only Dutchie family, entire Arunachal Pradesh, in general, our Nisi society in particular, because he is serving in many capacities under the government of Arunachal Pradesh, especially he was the ex-chairman of geology and mining government of Arunachal Pradesh, and entire family members, my Bhai Thakur and his mother, and entire he have two sons and three daughters. They lost the caring father, especially the family members lost the person which having lots of, you know, different talent. The greatest contributions he did is he was the founder associate member of our Garchi Welfare Society, and he was very motivation person. Those is some as on behalf of Garchi Welfare Society, on behalf of the family members of late Atchi Lama, hum aap sab family ya jitna bhi competitors aaya hua hai isko तेह दिल से शुक्रिया करता हूँ। लीडर, बट टुडे आई एम अ सोशल वर्कर और दिस
others taking advantage of this opportunity as special guests, I would like to give a very few advice. सबसे पहले मैं ये अरुणाचल इंडिजीनियस स्टूडेंट्स यूनियन का प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी ये सलाह देना चाहता है, कोई भी संगठन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी फेडरेशन, कोई भी स्टूडेंट्स यूनियन को मैं 1990 से फॉलो किया और आज तक करता हूँ, आज भी रेस्पेक्ट करता हूँ, क्योंकि वही मेरा पहचान है, वही मेरा आइडेंटिटी था। तो आज उस आइडेंटिटी से लेके मैं अभी नॉर्थ ईस्ट इंडिजीनियस पीपल कॉन्फ्रेंस का मैं एग्जीक्यूटिव मेंबर हूँ, क्योंकि हम यहाँ जितने इंडिजीनियस को जब तक इंडिजीनियस है तब तक वन है, जंगल है। जब इंडिजीनियस है तो हमारे पास में जंगल है, नदी है, नाला है, जानवर है, पशु है, पक्षु है, सब कुछ हमारा ही तो है। जब हम ही नहीं होगा तो हमारा पर्यावरण कहाँ होगा? सबसे पहले हम है तो पर्यावरण है, हम नहीं तो पर्यावरण है। आप भले ही किसी धर्म जात में कन्वर्ट कर ले वो दूसरी बात है, लेकिन हम है तो इंडिजीनियस। तो इंडिजीनियस का हमको परिभाषा समझना होगा, हम इसका इसकी मूल को समझना होगा, इसकी इसका संस्कृति को समझना होगा। हम है तो हमारे कल्चर है, हम है तो हमारे ट्रेडिशन है, हम जब नहीं है तो हमारे ट्रेडिशन नहीं है। और ये इसलिए है जो अरुणाचल इंडिजीनियस जो शब्द है ये बहुत बड़ा, बहुत ही विशाल शब्द है। इसका गलती से भी इसको कम आंखें में मत ले, बहुत बड़ा शब्द है। और इंडिजीनियस ही एक ऐसा शब्द है जो होल वर्ल्ड को सोचने में मजबूर करता है और करने में मजबूर करता है, क्योंकि आजकल इंडिजीनियस लोग अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन का आज 29 नवंबर हर साल में हम लोग फाउंडेशन डे मनाता है। क्यों मनाते हैं? हम लोग 2015 में हम लोग यूनिवर्सली इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन को फॉर्म किया था। उसके बाद हम लोग अच्छा से एग्जीक्यूटिव मेंबर पूरा क्लियर नहीं होके 2017 में हम लोग फुल प्लेज पूरा एग्जीक्यूटिव सब कुछ होने के बाद हम लोग बायलो पूरा होने के बाद हम लोग 29 नवंबर को हम लोग का अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन का फाउंडेशन डे बनाएगा, वो बायलो में भी है। और इसलिए हम लोग हर साल 29 नवंबर को हम लोग का अरुणाचल इंडिजिनस स्टूडेंट यूनियन का फाउंडेशन डे मनाया जाता है। और ये एक और ये फर्स्ट टाइम ले तिची लामा मेमोरियल वॉलीबॉल टूर्नामेंट भी रखा गया। ये क्यों रखा गया, हम ये चीज़ को हमारा पब्लिक, हमारा व्यूअर्स और सबको हम बताना चाहता हूँ। ये तिची लामा जो ऐसे है, ये अरुणाचल हमारा तिची सोसाइटी में पर्स और अरुणाचल चेयरमैन, अरुणाचल जियोलॉजी माइनिंग डिपार्टमेंट का चेयरमैन था। उसका बाद उसने हमको ऐसे आइडिया दिया है कि अरुणाचल में एक यूनियन, ऐसे यूनियन होना चाहिए, कोई पॉलिटिकल पार्टी किसी को भी नहीं मिलना चाहिए, और एक इंडिपेंडेंट अरुणाचल का इंडिजिनस बारे में काम करने के लिए एक रदी वाला, एक करने वाला एक यूनियन हमको चाहिए, वो आइडिया दिया है।
उसका आइडिया का कारण से हम ये यूनियन को फॉर्म किया है, इसलिए वो जो फाउंडर कहा जा सकता था फिर भी वो एग्जीक्यूटिव नहीं है, वो जो आउटसाइड से फाउंडर था, इसलिए उसका नाम है हमारा अरुणाचल इंडिजिनियस स्टूडेंट यूनियन का। जितना एग्जीक्यूटिव पास करके हम लोग ये उसका मेमोरियल में हर साल में 29 को उसका मेमोरियल वॉलीबॉल टूर्नामेंट रखा जाएगा, इसलिए ये बार हम फर्स्ट टाइम ये रखा गया है। तो सर टीम्स कितना रजिस्टर्ड है? अभी ये फर्स्ट टाइम है, इसलिए ये एट टीम्स पार्टिसिपेंट किया है। हाँ, उसमें से आप लोगों का सिलेक्शन कैसे, मतलब ये फाइनल फाइनल कल होगा, कल तक हो जाएगा। आज ये लीग मैच आज खत्म होगा और कल हम लोग सेमीफाइनल फाइनल कल होगा।